about the session. Okay. Yes. So movie making is a very big activity, similar to planning your own business. So पहले प्लॉट प्लान होता है, फिर उसके ऊपर स्टोरी लिखा जाता है, then you they plan who will be the actors, who can be the director, who will be the producer, and music कौन देगा. Similarly, when we plan our business, we have lot of aspects to take care of. सबसे पहले तो आइडिया, जस्ट लाइक की स्टोरी किस प्लॉट पर बनना चाहिए. सो वी ऑल्सो नीड टू थिंक ऑफ एन आइडिया विच विल ल्योर द ऑडियंस टू कम टू द थिएटर्स. जस्ट गिविंग यू एन एग्जाम्पल ऑफ मूवी, तो वैसे ही बिजनेस का भी आइडिया ऐसा होना चाहिए कि वाह, जिस दिन पोस्टर लगा उसी दिन सारे आके मेरा प्रोडक्ट खरीद के ले गए, या मेरे को सर्विस के लिए यू नो दे से कि आई वॉन्ट टू डू योर क्लास, आई वॉन्ट टू डू योर क्लास. सो वैसा पोस्टर कुछ बनाना है, वैसा कोई मूवी बनाना है, बट वो मूवी कब बनेगा? जस्ट हैविंग द स्टोरी और यू नो हैविंग ऑल द पीपल इन योर माइंड कि यार ये प्रोड्यूसर होगा, ये डायरेक्टर होगा, ये एक्टर्स होंगे, ये म्यूजिशियन होगा, मुझे ऐसा म्यूजिक चाहिए, आई वॉन्ट टू एंड द मूवी इन 2 hours, आई वॉन्ट टू रिलीज इट इन डिसम्बर. So everything is planned, but what is the most important thing? Action. So agar shooting nahi hoga to sara plan mein hi reh jayega. Okay, unless the director says action, the actor will not be able to do the acting and the movie will not come out. So for each of you here, this action part is very very important. So आपने सब plan कर लिया, दिमाग में सब कुछ है कि मुझे वहां पहुंचना है, and I really want to make a mark for myself. I want to create my own identity. I want to use my talents, my knowledge. But unless you actually do it, nothing will change. Believe me, you have to take that step. So Rinku, when you said that you did not practice, I understand that you know you had that some unfortunate incident at your place. Yeah. So your brother-in-law expired and you did not get time. Yes. So that is okay. But now since everything is sorted, everything is over, take charge. Sure. Yes, I will. So action is must. And and action is where all the fun and excitement is. So अभी जो सब काम कर रहे हो ना, सोचने का, सुनने का, ये sessions में आने का, so these are all boring. The fun and excitement begins when you are actually doing it. So अपना post बनाना, insta पर क्या डालोगे वो सोचना, you know, looking at the number of likes you got, the number of followers increasing every day. So all that is the fun and excitement part which you will experience once you take the action. And once you have decided on an idea, your real work starts. ठीक है, so idea decide करने वाला काम जो था वो difficult भी था, but that was the easy part also. That was just in your brain. You could do it all by yourself, you know, sitting in front of the computer, looking at the Google, finding all the research and data on whatever you are planning to do. That was the easier part. Now the difficult part begins, and you have lot to do. Once you decide on an idea, you have lot of things to do. Maine isko slide show mein nahi kiya. So this is better, right? So once you decide on an idea, kya kya kaam karna padta hai uske baad? So once you have conceived, see, it's like having a baby. I told you in the first session itself that I will give a lot of comparison of you know starting up with having a child. So now you have conceived, you were planning for conceiving for a long long time, now you have conceived, now what? You will start thinking ki boy hoga to uska ye naam rakhenge, गर्ल होगी तो ये नाम रखूंगी. सो गिविंग अ नेम इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच शुड बी देयर ऑन योर माइंड
the first day when you decide that yes, this is my business idea which I want to pursue. Because unless you have a name to your business, it will not have a name in future. बच्चे का अगर शुरू में अपने नहीं नाम रखते हैं तो 20 साल के बाद भी उसको मुन्नी और छोटू कुछ भी बुलाते हैं ना अपने. तो आपको शुरू में ही अपने बच्चे को नाम दे देना चाहिए सो दैट यू नो वो नाम खराब ना हो. तो व्हेन यू हैव ऑलरेडी डिसाइडेड योर बिजनेस प्लीज थिंक ऑफ अ ब्यूटिफुल नेम विच रेसोनेट्स विद व्हाट यू आर प्लानिंग टू डू. ठीक है, नाम बहुत ज्यादा फैंसी नहीं होना चाहिए. नाम से हमेशा आपका बिजनेस कनेक्ट होना चाहिए. लाइक रुचिकाज एफ योगा विच इज परफेक्ट. सो फेस योगा का शॉर्ट एफ योगा. शी डजंट हैव टू एक्सप्लेन एनीबडी कि क्या है. और उसने लोगो में भी फेस वाला चीज बनाया है तो दैट इज एब्सोल्युटली परफेक्ट टू हैव अ लोगो एंड अ ब्रांड नेम लाइक दैट which resonates with what you are planning to do in your business. So brand and so many other things. Sorry. Yeah, yeah, Sheetal. F resonates with so many other things. Yes, it does. And I think the face yoga also does a lot of things apart from what she told us in that session. Yeah. So I have requested Ruchika to take one more session. I'm so looking forward. So F yoga और ऐसा नाम भी रखना चाहिए जैसे शीतल ने बोला कि F resonates with you know, so many curious things. की अंदर क्या है? Yeah. तो वो curiosity जगाने वाला नाम भी होना चाहिए. So नाम is a very very important thing. Second is आपका market segment. आपको आइडेंटिफाई करना बहुत इम्पोर्टेंट है. लाइक हुम आर यू गोइंग टू सेल योर सर्विस और प्रोडक्ट. इफ दैट क्लैरिटी इज देयर इन योर माइंड इट विल मेक 50% ऑफ योर वर्क इजियर. आपको कहाँ मार्केट करना है, किन लोगों से बात करनी है, एवरीथिंग बिकम्स क्लियर व्हेन यू नो हु इज योर टारगेट कस्टमर. सो उसके लिए यू नीड टू डू अ लिटिल मार्केट रिसर्च. थर्ड इज प्राइसिंग. So once you have decided ki I will do this, you need to fix a price point for your services and your products, which should be keeping in mind the second point. So aapka jo target market hai, usko dimag mein rakh ke aapko apna price point decide karna chahiye. Fourth is budgeting. So if you plan to start some business which needs some investment, so every business will need some or the other investment. Zero investment business kuch nahi hota hai, because aap kuch bhi karoge to at least aapka time to aapko dena padega and your time has value. So there is no zero investment. You should plan and budget for all the expenses which you anticipate. मार्केटिंग के लिए सपोज आपने अगर इंस्टा पे पोस्ट करने हैं, प्रमोट करना है उसको, तो आप एवरी मंथ कितना करोगे. 3000 आपका बजट है क्या इंस्टा का? और सिर्फ इंस्टा पे करोगे क्या, फेसबुक पर भी करोगे, गूगल पर भी करोगे? सो यू नीड टू प्लान ऑल द इन्वेस्टमेंट्स एंड एक्सपेंसेस अकॉर्डिंगली. फिर है आपका फाइनेंसेस. सो सपोज इफ यू आर डूइंग समथिंग व्हिच नीड्स लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट, कि आपने अगर कोई फैक्ट्री सेटअप करना है या कोई गारमेंट यूनिट सेटअप करना है, मशीन्स चाहिए उसमें, और यू वांट टू सेटअप अ बिग बेकरी यूनिट और एनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट विच नीड्स अ लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट, देन यू नीड टू प्लान हाउ टू गेट दैट इन्वेस्टमेंट. सो वेदर यू विल अरेंज दैट इन्वेस्टमेंट फ्रॉम योर ओन पॉकेट और यू विल अप्लाई टू बैंक और यू विल अप्लाई टू सर्टेन गवर्नमेंट स्कीम्स जहाँ पर कि वुमेन को काफी कुछ फंडिंग का हेल्प मिलता है. So that you need to plan. Anyone here जिसको जिसका business plan ऐसा है कि उसमें काफी investment चाहिए? कोई है यहाँ? कृषा, कृषा कौन है?
Kirti, Kirti. I'll just change the name. Okay, my okay, daughter's okay. name. Okay. Yeah, yeah, yeah. Okay. So Kirti, in your case, don't have to change. Now I know that it's you. So okay. Kirti, in your case, you need to make your budget and planning accordingly that you can apply for investments. So investments you can do from bank. लोन भी ले सकते हो या फिर इक्विटी के लिए भी अप्लाई कर सकते हो तो इक्विटी के लिए यू कैन अप्लाई टू योर फ्रेंड्स एंड फैमिली और इक्विटी इन्वेस्टर्स और लोन के लिए यू कैन अप्लाई टू बैंक्स एंड देयर आर क्वाइट अ फ्यू फंड्स आल्सो नाउडेज नॉट जस्ट बैंक्स एनबीएफसीज भी देते हैं और कई सारे फंड हाउसेज है जो की डेट देते हैं आपको आपका स्टार्टअप के लिए देन नेक्स्ट पॉइंट इज मार्केटिंग स्ट्रेटजी So you should plan a marketing strategy and which should be very, very clear. आपका क्या perception है आपके product और service के बारे में? That should be first clear in your mind. आप अपने product और service से लोगों को क्या value दे रहे हो? What pain point you are removing of your customers? That should be the main focus of your marketing strategy. ठीक है सो इट शुड ऑलवेज बी यू नो रिवॉल्विंग अराउंड द कस्टमर एंड नॉट अराउंड योर प्रोडक्ट प्रोडक्ट का डिजाइन और ये वो उसके अराउंड में आपका मार्केटिंग स्ट्रेटजी नहीं होना चाहिए योर मार्केटिंग स्ट्रेटजी शुड बी अराउंड द पेन पॉइंट विच यू आर रिमूविंग ऑफ द कस्टमर्स तो अपने टीवी वगैरह पर भी जितना एड देखते हैं आज एरियल का भी एड देखते हैं या I don't watch TV, so मेरे को अभी ध्यान नहीं आ रहा है बट एरियल का मैंने एड फेसबुक वगैरह पर देखा है कि पूरा एक स्टोरी वोवन रहता है देयर वाज अ फैमिली एड वेयर इन यू नो द चाइल्ड डज दैट वो होली का एड था कि कपड़े गंदे हो जाते हैं फैमिली को मिलाने के चक्कर में एंड देन एट द एंड ऑफ दैट एडवर्टीजमेंट जस्ट वन लाइन कम्स दैट दाग अच्छे हैं और एरियल का नाम रहता है शुरू से लेके लास्ट तक में यू विल सी नो वेयर यू नो दैट दे आर शोइंग द एरियल का पैकेट या कैसे धुलाई होती है या झाग दिखा रहे हैं नथिंग इट वाज जस्ट अराउंड द दैट स्टोरी व्हिच दे वर शोइंग टू द कस्टमर्स सो मार्केटिंग स्ट्रेटजी में अगर अपने अपना प्रोडक्ट ज्यादा डिस्प्ले करेंगे सो दैट इज नॉट अ गुड स्ट्रेटजी यू शुड ऑलवेज डिस्प्ले The pain point which you are removing of the customers. Building a team. So if you are planning something where you need a lot of people or even if you need one or two people, then you should identify kis type ke log chahiye aapko. So if you are doing a service, maybe you will need somebody to design your logo or you can do it yourself. You might need somebody who will do promotions on social media. So, सब चीज अपने आप भी कर सकते हो और इफ यू आर प्लानिंग अ बिग स्केल यू कैन हायर पीपल ऑल्सो टू हेल्प यू और यू कैन कोलैबोरेट ऑल्सो सो इट इज नॉट नेसेसरी टू हायर पीपल यू कैन ऑल्सो गो फॉर कोलैबोरेशन विद ईच अदर सो आपने उसका सपोज यू आर गुड एट राइटिंग सो यू डू देयर राइटिंग वर्क एंड दे आर गुड एट प्रमोटिंग सो दे डू देयर मार्केटिंग वर्क सो दैट कोलैबोरेशन यू कैन ऑलवेज डू एंड यू मस्ट एक्सप्लोर दैट It is the best way to work when you are doing a startup. Designing isne kar diya, aapne likh diya, uska aapne likh diya, usne aapka design kar diya, and both of you are sorted. So that way you can do. Suppose one of you knows how to build up a website, to usne aapka website bana diya, aapne uska koi dusra kaam kar diya. So that way you can do a collaboration with each other. Aur cafe group mein we have members from every field. मतलब ऐसा कुछ नहीं है जो कि आपको नहीं मिलेगा कैफे ग्रुप में दैट इज व्हाई वी आर डूइंग द मेंबर्स इंट्रोडक्शन एंड यू शुड राइट प्रॉपर इंट्रोडक्शन अभी क्या हो रहा है लोग इसमें भी लिख दे रहे हैं उसमें भी लिख दे रहे हैं बट दैट इज नॉट द वे अदरवाइज सब फिर वो कंफ्यूजन ही होने वाला है सो इफ यू नो कि अच्छा मुझे डिजिटल मार्केटिंग के लिए कोई चाहिए जस्ट लुक थ्रू दैट डायरेक्टली कि डिजिटल मार्केटिंग में कौन है एंड यू विल फाइंड दैट पर्सन Next is sales, logistics and payment methods. So, अपने जितना काम कर रहे हैं अल्टीमेटली कर रहे हैं सेल करने के लिए ठीक है आपने सब कुछ बिल्डअप कर लिया बना लिया टीम बना ली प्रोडक्ट बना लिया सर्विस डिजाइन कर लिया इंस्टा पोस्ट भी बना लिया कस्टमर बेस भी सोच लिया
बट अल्टीमेटली आपको बेचना है. सो यू नीड टू हैव अ सेल्स स्ट्रैटेजी एंड नॉट जस्ट सेल्स स्ट्रैटेजी, आफ्टर सेल्स स्ट्रैटेजी ऑल्सो. सो अभी आजकल फीडबैक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो वंस यू हैव सोल्ड समथिंग और इवन इफ यू आर गिविंग फ्री सर्विसेज और यू नो फ्री प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, यू शुड ऑलवेज आस्क फॉर फीडबैक. सो दोज हु आर इनटू राइटिंग ब्लॉगिंग, प्लीज आस्क पीपल टू रिव्यू योर पोस्ट्स एंड योर राइटअप्स. ये सारा चीज आपको एक बिजनेस प्लान में लिखना चाहिए. सो द फर्स्ट मेजर थिंग, मेजर एक्शन विच यू ऑल मस्ट डू इज प्रिपेयर अ बिजनेस प्लान. यू डू नॉट नीड टू प्रिपेयर अ वेरी वेरी फैंसी प्लान. जैसे अपने नोटबुक पे लिख रहे हैं अपना नोट्स वगैरह, वैसे ही सिंपल तरीके से आप अपना बिजनेस प्लान बनाओ एंड डोंट कीप इट टू योर नोटबुक. प्लीज टाइप इट आउट एंड मेल इट टू योर सेल्फ. सो वो आपके पास लाइफ लॉन्ग रहे. नहीं तो नोटबुक तो आज है, खो गया इधर उधर या फट गया तो आपका बिजनेस प्लान गया. टाइप योर बिजनेस प्लान एंड मेल इट टू योर सेल्फ सो दैट इट इज ऑलवेज देयर ऑन योर मेल. ठीक है, कभी भी आपको चाहिए आप फोन पर अपना मेल खोलो और वो आपके पास डॉक्यूमेंट है. अगर सपोज कुछ आपको चेक करना है या कुछ भी, so this is the best strategy to keep all your you know documents, type it out and mail it to yourself. And why do we need to write a business plan? Because business plan jab apne likhte hain, so we have lot of questions which we ask ourselves. Ki abhi to apne plan kar liya ki theek hai main 2 ke baad 4 store karungi, ya mujhe first year mein I need 200 customers, second year mein I will need 500 customers. So when you write that, you will also have to detail out ki aap 200 se jab 500 customers karoge, so what will be your marketing plan for that and how much extra you need to invest in your marketing plan. So maybe you will have to make more paid promotions on digital media. Maybe you will need to make more flyers in your neighborhood. So वो सारा planning आप जब business plan लिखोगे तब आपको उसका और step by step detail action points मिल जाएगा, so that you can also make your financial plan alongside कि आपको कितना पैसा चाहिएगा and accordingly you know कि मुझे next year I need 1 lakh extra rupees for my investments of the business. So you are prepared, well prepared in advance. So yeah, it is a very important strategic tool. It forces you into disciplined thinking. It helps to raise money for your business. So jaise Kirti ko apna business ke liye paisa chahiye, so without a business plan no investor no lender will look at it. You need to usko to she will need a full detailed business plan like a 100 page जिसमें कि 5 साल का प्रोजेक्शन होगा और पीयर ग्रुप कंपैरिजन होगा कि बाकी लोग जो कर रहे हैं सिमिलर काम उनका क्या प्रॉफिट एंड लॉस एनालिसिस है, उन लोगों ने कितने साल में इतना कस्टमर किया या कितने साल से वो लोग कर रहे हैं. सो ऑल दैट डिटेल इज नीडेड इफ यू आर लुकिंग एट फंडिंग फ्रॉम आउटसाइड. सो इवन आज अगर आप अपने फैमिली को भी बोलोगे कि मेरे को 1 लाख रुपया दो, मेरे को कुछ स्टार्ट करना है, so they will ask you what will you do with that money. So what will you do is written in your business plan and it also gives you yourself lot of clarity ki if I am using this space. So aaj agar aap apne ghar ka hi koi floor use kar rahe ho apne business ke liye, so that also has a rental value. If you were not using it, maybe you would have rented it out. So that 10,000 rupees of rent also you must consider when you plan your business, so that you know whether you are actually earning profit or not. And it is absolutely okay to not earn profit, but you should know कि आपको profit नहीं हो रहा है. ऐसा नहीं कि आपको profit नहीं हो रहा और आप सोच रहे कि अरे हम तो बहुत अच्छा profit कर रहे हैं. So it is basically creating awareness. It is not scaring you कि अरे 10,000 रुपया तो मेरा rental का जो
लगना चाहिए था वो मैं दे नहीं रही हूँ और वो तो मैं कंसिडर नहीं कर रही हूँ. बट इट इज ओनली फॉर योर सेल्फ अवेयरनेस दैट यू शुड नो दैट दीज आर द कॉस्ट्स विच वुड हैव ऑकर्ड इफ यू वुड हैव टेकन अ रेंटेड स्पेस आउटसाइड. तो इलेक्ट्रिसिटी भी लगता आपका. आज अपने गाड़ी अपना घर का गाड़ी से सामान डिलीवरी करवा रहे हैं. सो यू नो व्हेन यू आर डूइंग इट फ्रॉम आउटसाइड एजेंट्स कितना खर्चा लगता. तो अपना बिजनेस प्लान आपको वैसे ही बनाना चाहिए सो दैट यू नो व्हाट इज द एक्चुअल कॉस्ट एंड व्हाट यू शुड एक्चुअली चार्ज. इट हेल्प्स टू मेक साउंड डिसीजंस टू हेल्प यू आइडेंटिफाई पोटेंशियल वीकनेसेस टू कम्युनिकेट योर आइडियाज विद स्टेक होल्डर्स. सो स्टेक होल्डर्स आर पीपल हु आर पुटिंग मनी इन योर बिजनेस and check back your progress. तो छह महीने बाद आप अपना business plan अगर देखोगे तो आपको कई बार ऐसा points मिल जाएगा जो जिसके बारे में आप भूल चुके हो. So when we write business plan, we write all our ideas which we think about that you know I will do this, I will do that. But जब आप काम करने में घुस जाते हो then you forget about the ideas which you had thought but you just progress with the one which is working for you right now. But going back to your business idea, business plan will give you the basic thinking which you had started with. So, वो भी आपको नया idea लगेगा छह महीने बाद अगर आप देखोगे तो. Then things you need to decide upon. So, this is important if you are planning to start up. आप अकेले करना चाहते हो, which is called sole proprietorship. आप पार्टनरशिप में करना चाहते हो. सो इफ मोर देन वन ऑफ यू आर एंगेज्ड इन दैट कंपनी इन दैट ऑर्गेनाइजेशन. सो सपोज दो जन है या चार जन है. सो इफ यू आर फोर ऑफ यू लाइक पार्टनर्स इन दैट थिंग देन यू शुड हैव अ पार्टनरशिप डीड. सो इफ यू आर सोल प्रोप्राइटरशिप तब आपको कोई डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए होता है. बट अपार्ट फ्रॉम सोल प्रोप्राइटरशिप इफ यू आर डूइंग इट विद एनी वन एल्स then you need proper documentation. How will you divide the investments? How will you share the profit or loss? Who will be responsible for what? So everything is written down in the paper so that there is no confusion later on. LLP is limited liability partnership and company is a private limited company or public limited company. So LLP partnership aur company ke beech ka wo hai. It is like 50% partnership and 50% company ka jo benefits hai wo LLP ko milta hai. It is called limited liability partnership. Aajkal aap dekhna jitna naya aa raha hai na companies wo sare mostly LLP hote hain. Naam ke baad mein LLP likha hota hai. That means they are partnership companies but with limited liability. Limited liability kya hua ki aapne jitna paisa company mein dala hai aapka लाइबिलिटी उतना ही है. मतलब आपको अपना घर नहीं सेल करना पड़ेगा इन केस इफ यू नो यू आर बैंकक्रप्ट एंड द क्रेडिटर्स जिसके पैसे बाकी हैं वो आपको अगर लीगली सू करते हैं पैसे देने के लिए. तो इफ यू आर अ एलएलपी और अ कंपनी यू आर नॉट लाइबल टू सेल योर हाउस और योर पर्सनल बिलोंगिंग. ओनली लाइबल टू द इन्वेस्टमेंट पार्ट ऑफ योर्स into the LLP and company. तो वो limited liability होती है ये दोनों में. But partnership और sole proprietorship में there is no separation of liability. तो अगर आपका sole proprietorship है और आप loss में भी जा रहे हैं आपको अपना personal से आपको payment करना पड़ेगा. So once you decide what is your legal identity, what is the action point, you need to prepare for all the paperwork. आप अपना पेपर वर्क करें और लाइसेंसेस एंड परमिट्स जो चाहिए होती है उसके लिए पेपर्स रेडी करेंगे. कैसे रेडी करेंगे? यू हैव टू फर्स्ट हैव अ नेम. ठीक है, बिना नाम के कुछ नहीं होगा. सो इंडिया में तो बिना नाम के अपने को बेबी का बर्थ सर्टिफिकेट मिल जाता है बट आउटसाइड इंडिया इट्स not that easy to get. So you have to give your child's name when you want it to be discharged from the hospital. ठीक है, बच्चे का नाम आपको लिखाना ही पड़ेगा. So same way in whenever you have a business or a startup, आपको नाम तो देना ही पड़ेगा for the bank account.
एंड ऑल्सो फॉर द ट्रेड लाइसेंस. सो ये ट्रेड लाइसेंस का चक्कर वेस्ट बंगाल में है. अपार्ट फ्रॉम वेस्ट बंगाल आई डोंट थिंक ट्रेड लाइसेंस इज देयर एनीवेयर एल्स. महाराष्ट्र में भी है शायद. Even for a small scale work also? Legally, yes. So, अगर किसी को पता चल गया कि आप अपने घर से कुछ काम कर रहे हो, so legally it is illegal to do any trade without a license. ठीक है? So, अगर आप एक ही premises में जैसे अपने घर की ऑफिस है और उसमें आप चार तरह का बिजनेस कर रहे हैं तो चारों का अलग अलग ट्रेड लाइसेंस होना चाहिए. एंड टू ओपन अ बैंक अकाउंट यू नीड दिस ट्रेड लाइसेंस एज अ प्रूफ ऑफ योर कंपनी और योर स्टार्टअप और योर बिजनेस. तो वो ट्रेड लाइसेंस का जरूरत होता है टू ओपन अ बैंक अकाउंट. एंड वंस यू हैव द ब्रांड एंड द लोगो you need to apply for PAN, TAN. PAN is permanent account number. TAN is you deduct tax when you make payments. So uska ek TAN number hota hai, uske liye apply karna padta hai. GST if it is applicable to you. So GST ka ek threshold limit hai. Agar aap usse upar ka revenue generate kar rahe hain, matlab usse upar aapka income hai, tabhi aapko GST karna padta hai, otherwise no. ट्रेड लाइसेंस, बैंक अकाउंट, बिल्ड अ वेबसाइट. सो वेबसाइट बिल्डिंग इज वेरी इजी. एंड मैं बोलूंगी जो दोज हु हैव सोशल मीडिया प्रेजेंस एंड दे डू नॉट हैव क्लाइंट्स आउटसाइड इंडिया, उनको वेबसाइट उतना इम्पोर्टेंट नहीं है बिकॉज यू कैन ऑल्सो यूज सोशल मीडिया एज योर वेबसाइट. तो आप अपना पेज अगर अपडेटेड रख रहे हो सोशल मीडिया पर तो वो भी वेबसाइट की तरह ही काम करेगा. बट इफ यू हैव लॉट ऑफ क्लाइंट्स फ्रॉम कॉर्पोरेट्स, यू नो डिपेंडिंग ऑन व्हाट सॉर्ट ऑफ क्लाइंटेल यू आर लुकिंग एट, आपको वेबसाइट पे इन्वेस्ट करना चाहिए. तो वेबसाइट आप 5,000 से भी स्टार्ट कर सकते हो. कोई बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट उसमें नहीं चाहिए होता है. एंड इट्स वेरी सिंपल टू बिल्ड अ वेबसाइट, यू कैन डू इट ऑन योर ओन. So, जैसे कैनवा पर अपने क्रिएट कर रहे थे वैसे ही वेबसाइट बिल्डिंग के भी बहुत सारे साइट्स हैं जो आपको असिस्ट करते हैं कि अब आप ये रेडीमेड डिजाइन्स रहते हैं, आप वहां से चूज करो, अपना राइटअप उसमें ऐड करो एंड योर वेबसाइट इज रेडी. वेबसाइट के लिए आपको पहले वेबसाइट का नाम लेना पड़ेगा. सो वो आप गो डैडी से, बिग रॉक कंपनी, ये कई सारी कंपनीज है जो कि आपको वेबसाइट का नाम सेल करती है. एनुअल बेसिस पे वेबसाइट का नाम मिलता है 1200, 1500, 800, 5000, 10,000 डिपेंडिंग ऑन व्हाट नेम यू हैव सिलेक्टेड फॉर योर वेबसाइट. द रेंज वेरीज. सो आप अपना वेबसाइट बनाएं एंड बिल्ड सोशल मीडिया हैंडल्स. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इवन इफ यू आर नॉट डूइंग द मैन्युफैक्चरिंग और द सर्विस राइट नाउ, दिस activity you must start doing. So social media presence aap pehle se apna banana start kar do. Theek hai? So that you know, you know whether people are liking it, whatever you are posting or whatever product idea you are, you know, giving them on your posts. So you will start getting the feedback, and when you start getting the feedback you can improve on your idea. ठीक है, यू कैन डू पोल्स. जैसे आज मैंने पोल किया वैसे आप पोल कर सकते हो सोशल मीडिया पर. सो दैट यू गेट आंसर्स फ्रॉम अननोन पीपल ऑल्सो. अभी तो अपने क्या करते हैं, वी आस्क आवर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड टेक देयर फीडबैक एंड देन इम्प्रूव ऑन द आइडिया. बट सोशल मीडिया गिव्स यू दैट प्लेटफॉर्म वेर यू कैन टेक फीडबैक फ्रॉम अननोन पीपल ऑल्सो. सो क्रिएट पोल्स एंड यू कैन डू लॉट ऑफ थिंग्स ऑन सोशल मीडिया. वी विल do a small class on Monday on how to use technology for your benefit. And additional action point, think of your brand vision too. So aapka brand should have a vision. So brand and logo se aapko apna vision showcase karna hai apne customers ko ya aap jahan par market kar rahe ho.
So suppose if you remember Domino's, so Domino's brought what change? It brought that you will get 30 minutes mein pizza. ठीक है. Domino's का नाम याद आता है तो अपने को लगता है अच्छा you will get in 30 minutes. अपने घर पे पूछते हैं ना अरे 30 मिनट होने वाला आया कि नहीं आया, नहीं तो we will you know not pay. So that is the brand recall of Domino's. If you remember डर के आगे जीत है वो किसका है ना, माउंटेन ड्यू. सो माउंटेन ड्यू इज दैट, सो दे हैव क्रिएटेड द परसेप्शन कि यू शुड डेयर टू ड्रीम काइंड ऑफ अ थिंग, कि गो बियॉन्ड योर फियर्स. सो हर एक तूफानी करते हैं थम्स अप. हाँ दैट इज थम्स अप. सो यू नो डू समथिंग रियली एडवेंचरस. एंड ये सब का भी आता रहता है ना. सो व्हेन यू थिंक ऑफ एप्पल, एप्पल इज अ बिग ब्रांड. तो जब भी ब्रांड का बात होता है तो बिना एप्पल का नाम लिए ब्रांड का क्लास खत्म नहीं होता है. सो हूएवर विल गिव यू एन एग्जांपल, एप्पल का एग्जांपल मस्ट है बिकॉज दे हैव क्रिएटेड दैट परसेप्शन. दिस इज ट्रूथ. इफ यू गो एंड लुक एट द वेबिनार्स ऑन यूट्यूब और एनीवेयर, अगर इट इज रिलेटेड टू मार्केटिंग और ब्रांडिंग और यू नो नोइंग योर वाई, सो विदाउट एप्पल दैट इज अ इनकम्प्लीट सेशन. सो उसका रेफरेंस जरूरी है. सो वाई? बिकॉज दे हैव क्रिएटेड दैट परसेप्शन इन एवरीबडीज माइंड दैट एप्पल रेसोनेट्स विद क्वालिटी. तो आपको अपना ब्रांड को क्या चीज से रेजोनेट, मतलब आपके ब्रांड की आइडेंटिटी किस चीज से मैच होनी चाहिए, वो आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए. सो वंस यू आर क्लियर विद दैट, देन यू कैन डू योर मार्केटिंग कैंपेन्स ब्यूटिफुली. मतलब आपको और कुछ क्लैरिटी ज्यादा जरूरत नहीं होगा. इफ यू नो कि योर ब्रांड रेजोनेट्स विद क्वालिटी, योर ब्रांड रेजोनेट्स विद क्रिएटिविटी, और योर ब्रांड रेजोनेट्स विद यू नो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, सो और यू नो डीप थिंकिंग इफ यू आर अ राइटर और वट एवर. सपोज आपने और किसका क्या है यहाँ पर, सपोज जैसे रिंकू अगर सोचती है अपने ब्रांड के बारे में तो शी विल थिंक ऑन हेल्दी. सो हर ब्रांड विल रेजोनेट विद हेल्थ. सो सबका अपना अपना ब्रांड आइडेंटिटी अपने दिमाग में क्लियर होना चाहिए. दैट विल हेल्प यू क्रिएट ऑल योर सोशल मीडिया पोस्ट एंड ऑल योर मार्केटिंग कैंपेन्स एकदम क्लियरली. आपको किसी को तो बताना पड़ेगा कि मेरे को ऐसा बनाने को चाहिए या आई नीड सम राइट अप अराउंड दिस. सो अराउंड व्हाट, दैट यू नीड टू बी क्लियर ऑन. एंड यू शुड ऑल्सो नो द आंसर ऑफ व्हाट चेंज यू वॉन्ट टू ब्रिंग विद योर प्रोडक्ट और सर्विस. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अगर आपको एक लाइन में किसी को बताना हो ना कि आप क्या करना चाहते हो, सो दिस शुड बी द आंसर. कि मैं लाइक रुचिका कैन से दैट आई वांट टू मेक पीपल ब्यूटीफुल और यू नो फ्रेश इन देयर फेसेस, व्हाटएवर शी वांट्स टू से. सो दैट चेंज व्हिच शी वांट्स टू ब्रिंग विद एफ योगा और व्हाट चेंज रिंकू वांट्स टू ब्रिंग विद जीरो ऑयल कुकिंग और यू नो और कौन यहाँ पे क्या करना चाह रहे हैं, मुझसे किसी ने मेजरली शेयर नहीं किया एक्चुअली. I would also like to know who's planning what. Yeah, so Mamta is saying kuch meeta ho jaye dairy milk ka. So everyone has a identity attached to the brand. Aur wo kis liye kiya hai? So that when the name comes, automatically, you know, aapke dimaag mein wo picture aa jaye. So unhone jo activity karaya tha na, That Bombay mentor, मैं नाम भूल गई, जो गीता का बहुत अच्छा वो बोल रहे थे, अजय सर. तो अजय जी ने जैसे जो कराया था उसमें था ना कि अपने सोच कर नींबू का टेस्ट आ गया था आपको. सो सिमिलरली योर आवर माइंड अपने सिर्फ पिक्चर्स में सोचते हैं. आपको अगर कोई का नाम अगर बोलते हैं, सपोज मैंने बोला यू नो दीपिका पादुकोण, सो दीपिका पादुकोण बोलने से आपके दिमाग में दीपिका पादुकोण का फोटो आ गया ऑटोमेटिकली. सो दैट इज व्हाई पीपल वांट टू एसोसिएट देयर ब्रांड विद समथिंग यू नो दैट ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में उस
चीज की फोटो आ जाए. ओके अदिति वॉन्ट्स टू बी अ रेकी हीलर. वेरी नाइस. अदिति आवाज एकदम साफ नहीं है. ओके एंड अदिति वॉन्ट्स टू नो हाउ कैन आई टेक फीडबैक इन माई क्लास. सो अदिति यू कैन डू पोलिंग. जैसे आज मैंने इसमें किया ना जूम पे, तो अगर आपका क्लास ऑनलाइन होता है तो आप पोल क्रिएट कर सकते हो फीडबैक का. आपको क्या क्वेश्चंस का आंसर चाहिए, आप गूगल फॉर्म बना सकते हो फीडबैक के लिए. सो ओरिजिनली मैंने पहले वही किया था, गूगल फॉर्म बनाया था, तो वो भी बहुत अच्छा तरीका है. इट रिमेन्स विद यू एंड इट्स वेरी वेरी सिंपल टू डू. 1 मिनट भी नहीं लगता है लोगों को, खाली यस नो टिक करना है और यू कैन जस्ट आस्क देम वन क्वेश्चन जहाँ पे कि दे कैन राइट देयर फीडबैक. देविका से शी वॉन्ट्स टू हैव किड्स एक्सेसरीज एंड गिफ्ट आइटम्स. वेरी नाइस देविका. सो देर इज क्लैरिटी ऑन वॉट यू वॉन्ट टू डू. ठीक है. Rinku, I have muted you because there was some disturbance from your phone, okay? Okay. Sheetal, tarot reader, wow. So you've decided. Yeah, I have decided. Very nice, very nice. So how to make that Google form, that we will do it on Monday. Monday ko ye sara Gmail pe. Poll even. Sorry? How to make the poll. How to create. Yeah. And what I was saying, I forgot. Yeah, so those who do not have an account on Gmail and are still using Yahoo, Hotmail and other accounts, please create a Gmail account before Monday. Because Gmail is here to stay. You get lot of free applications along with Gmail. And that is the most secured platform now. So Gmail pe account apna create kar lo, everyone. Theek hai? ओके अब बेचोगे किसको. सो यू नीड कस्टमर्स. ठीक है. एंड आई डू नॉट लिटरली मीन बाय सेलिंग दैट यू नीड टू सेल फॉर कैश. यू कैन आल्सो डू वॉलंटियर वर्क विच आई रियली यू नो प्रमोट कि शुरू में आपको वॉलंटियरिंग ही करना चाहिए. वेदर यू हैव प्रोडक्ट्स और यू हैव सर्विस, आप अगर कर सकते हो सो यू मस्ट वॉलंटियर and you know give your services for free so that you get feedback, have testimonials to show the people when you want to charge them ki you know I had conducted these workshops and this is the feedback which I have, so this is now I can offer you and this is my charge. So free sessions are like your investment and your trial period. आपको जो भी अपना एडिशन करना है, डिलीशन करना है, बेस्ड ऑन द फीडबैक यू कैन चेंज. यू विल आल्सो फील यू नो कि आपने सोचा कुछ था बट अभी आपको लग रहा है कुछ और. सो यू कैन चेंज ड्यूरिंग दिस पीरियड, अपडेट योरसेल्फ, अपग्रेड योरसेल्फ और मे बी चेंज इन योर प्रोडक्ट और सर्विस बेस्ड ऑन द फीडबैक विच यू रिसीव. सो कस्टमर्स अब आपको कैसे मिलेंगे. सबसे पहले तो आपको ये सोचना है कि आपको किस टाइप के कस्टमर चाहिए. ठीक है. सो सपोज अदिति वॉन्ट्स टू डू रेकी, देविका वॉन्ट्स टू डू किड्स एक्सेसरीज एंड शीतल वॉन्ट्स टू डू टैरो. नाउ शीतल, फर्स्ट यू नीड टू आइडेंटिफाई व्हाट विल बी योर कस्टमर एज ग्रुप. ठीक है. तो अगर आपको टैरो रीडिंग करना है तो आपको पहले सोचना पड़ेगा कि किस एज के लोग ज्यादा टैरो रीडिंग कराते हैं. सो इज इट बैचलर्स हु वॉन्ट टू नो अबाउट देयर मैरिज और मतलब वो आप. आई एम जस्ट गिविंग यू एग्जांपल. यंगस्टर्स टू मिडिल एज पीपल बिकॉज़ दे आर वेरी एल्डरली पीपल आर नॉट गोइंग टू. या सो अभी आपको जब टाइप ऑफ कस्टमर्स आप डिफाइन करोगे अपना तो आप ये भी डिफाइन करोगे कि वो आपके पास क्यों आएंगे. सो यंगस्टर्स दे विल कम टू नो अबाउट देयर करियर, अबाउट देयर मैरिज लाइफ एंड अदर. या एंड जो मिडिल एजड वाले आएंगे वो क्यों आएंगे.
सो जब आपको ये आंसर्स पता रहेंगे तो जब आप अपना सोशल मीडिया पोस्ट करोगे या मार्केटिंग पोस्ट बनाओगे सो दीज क्वेश्चंस विल बी द फोकस ऑफ योर पोस्ट्स सो दैट दे लुक एट दीज क्वेश्चंस एंड दे नो कि अच्छा हमको तो ये पता ही करना है तो लेट मी गो टू शीतल सो दैट क्लैरिटी ऑफ योर कस्टमर्स टाइप एंड व्हाई इज इम्पॉर्टेंट ठीक है वेयर विल यू फाइंड देम Where will you find your customers now? Mostly on Instagram, I guess. Yeah, so agar aap youngsters ko dekh rahe ho, toh aapko Insta pe milenge. And if you are looking at professionals, so career ke liye log agar tarot reading karana chahte hain ki whether you know they will get promotion or not, so LinkedIn is your area. Or if you want family people, then maybe Facebook. Yeah. So, आपको वो भी सोचना है कि आपको आपके कस्टमर्स कहाँ मिलेंगे ठीक है एंड मे बी इफ यू नो लाइक फॉर रुचिका रुचिका विल हैव मोर फीमेल कस्टमर्स आई गेस करेक्ट रुचिका या आई हैव मोर ऑफ फीमेल कस्टमर्स बट नाउ आई एम ब्रिंगिंग आउट दिस ऑन इंस्टा आल्सो दैट फेस योगा इज जस्ट नॉट फॉर फीमेल्स इट्स फॉर मेल आल्सो हां बट आप जितना भी शाउट करो यस योर मेजर Clientele will be females, ठीक है आप जैसे जुम्बा है जुम्बा आप जितना भी बोल दो कि यार it is a unisex ये वो but when you see in the classes you will find that 95% of people are females only. So this same thing आपको ये accept करके अपना you know posts plan करना होगा कि आपके clients are mostly females. So, where will you find them? You will find them at forums such as Fikki Flow, such as Cafe. So, आपको वो सोचना पड़ेगा कि जो जितना women based group है, अगर आप वहाँ पे किसी तरह से enter कर सकते हो, so then you are, you know, connecting with your customers directly. ठीक है? Then you have to think why will they buy from you? So why will they avail your service, Sheetal? That you have to think. रुचिका आपको सोचना पड़ेगा वो सो अपना यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन योर यूनिक सेलिंग पॉइंट जो आपका यूनिकनेस है वो आपको सोचकर और जो भी आप पोस्ट बनाओगे उसमें आपको वो हाईलाइट करना चाहिए कि व्हाई विल दे बाय फ्रॉम यू सो व्हाट इज दैट एक्स्ट्रा थिंग व्हिच यू आर गिविंग टू देम एंड स्टार्ट ब्रांड पब्लिसिटी शो द वैल्यू यू आर ब्रिंगिंग ये हम पहले भी बोला कि इवन इफ यू आर नॉट प्लानिंग टू वर्क इन नेक्स्ट 3 months और 6 months स्टार्ट बिल्डिंग योर कस्टमर्स हाउ विल यू डू दैट स्टार्ट कनेक्टिंग विद देम ऑन सोशल मीडिया दिस सोशल मीडिया हैज इमेंस बेनिफिट इमेंस वैल्यू एट नो कॉस्ट सो आप कॉस्ट इज ओनली योर टाइम टाइम तो देखो आपको देना ही पड़ेगा एंड अपना अपने पास टाइम है इसीलिए अपने सोच रहे हैं कि अपने कुछ कर सकते हैं So social media is that platform. If you use it very nicely, it is going to take you places and aapka jo bhi dream hai, aap usko social media ke through easily achieve kar sakte ho. I had never thought ki mere cafe par, cafe ke sessions mein itne achhe achhe log aayenge as a mentor. Theek hai? But maine LinkedIn pe sirf message bheja wo logon ko and immediately in a day, less than 24 hours, each of them replied. जितने लोग आए हैं उसके अलावा मैंने सिर्फ एक अनु अग्रवाल को भेजा था जो आशिकी वाली है okay. So she also replied that you know my June session is completely blocked. In case if any cancellations happen, I will revert to you. So you get response, but कैसे response मिलेगा आपका जो profile है वो जेन्युइन होना चाहिए आपने जो पोस्ट्स डाले हैं वो आपके काम को मैच करते होने चाहिए जो आपने उनको मेल लिखा है उससे मैच होना चाहिए ऐसा नहीं कि आप पोस्ट में यू नो जोक्स और वो सारे डाले हुए हैं आपके और आप उनको बुला रहे हो कि कोई सेशन करने के लिए ऑन मोटिवेशनल टॉक सो आपको अपना जैसे कल अपने पर्सनल ब्रांडिंग का जो क्लास किए परसों वैजंती के साथ So what she said, you need to present yourself in a way that people resonate with your idea and your beliefs.
ऐसा जोक्स आप डालो बट नॉट इन दोज प्लेटफॉर्म्स वेर यू आर प्लानिंग टू यू नो यूज इट फॉर योर प्रोफेशनल और पर्सनल बेनिफिट लेटर ऑन. दो आई नेवर प्लान्ड कि मैं कभी भी लिंक्डइन को यूज करूंगी. आई हैव 1300 कनेक्शंस. मतलब हम खुद अभी देखकर आई वॉज लाइक कि इतना कैसे हो गया. बट आई हैव बीन ऑन लिंक्डइन फॉर मोर देन आई थिंक 15 साल हो गया होगा लिंक्डइन पर. एंड इट्स अ वंडरफुल प्लेटफॉर्म. और ऐसा नहीं है कि इट इज ओनली फॉर प्रोफेशनल्स. अभी तो आई सी ऑन लिंक्डइन पीपल पोस्टिंग देयर योगा वीडियोज. सो देयर इज अ गर्ल कॉल उर्मी रुचिका. यू मस्ट फाइंड हर उर्मी. मैं नाम देखकर आपको बताऊंगी. शी हैज फैबुलस फैन फॉलोइंग ऑन लिंक्डइन. तो वो एक भी अपना वीडियो डालती है. शी इज इनटू योगा ओनली. अपना एक भी वीडियो डालती है तो देयर इज लाइक यू नो यू कैन गेट क्लाइंट्स लाइक कॉर्पोरेट्स इन लिंक्डइन. तो आपको और क्या चाहिए. एक कंपनी का अगर सीईओ ने आपका देखा और उसको अच्छा लगा तो वो अपने एम्प्लॉइज के लिए आपका सेशन बुक करेगा. यस. यू हैव टू थिंक लाइक दैट कि आपको इंडिविजुअल क्यों. आपको कॉर्पोरेट अगर मिल जाता है. सो आजकल कॉर्पोरेट सब अपने एम्प्लॉइज के बेनिफिट के लिए बहुत सारे सेशंस कराते हैं. सो इफ यू आर ऑन लिंक्डइन एंड यू नो वेदर यू आर सेलिंग एनीथिंग. आपका सर्विस चाहे कोई भी फील्ड में हो बट यू विल ऑलवेज हैव पीपल ऑन लिंक्डइन लुकिंग एट योर प्रोफाइल एंड थिंकिंग कि ओके दिस इज अ सीरियस सेलर. ठीक है. फ्रॉम फेसबुक एंड इंस्टा टू लिंक्डइन व्हेन यू मूव your yeah. profile and your brand also moves from being a casual or you know just for time pass seller or service provider to a serious platform like LinkedIn. to aap agar apna profile jab email kar rahe ho kisi ko ya kuch to usme agar aapne apna niche LinkedIn ka profile likh diya hai to wo agar nahi bhi dekhega then also he knows ki acha ye serious hai. Excuse me, I would like to ask you one thing. Yes, Shivani. How to make a profile in LinkedIn? Monday ko karte hain. Achha, theek hai, okay, thank you. Yeah. Monday we will do. So abhi last 3-4 session jitna bhi hua. I think it will be helpful for me also. Jaise main kuch bhi banati hu for anything. Yeah, corporates mein log Diwali pe gifting karte hain, so I can make boxes for them and all. Yes. Ye sab mein help mil sakta hai mujhe. And corporates mein kaam kaun karta hai? Kaam to insaan hi karta hai na. Right. So yeah. Those who are there on Facebook and Insta, they are only there on LinkedIn. Koi naya to nahi aayega. So right. I am there on So you know, for my brand. आप तो होलसेल देख रहे हो ना. यू नॉट लुकिंग एट रिटेल. होलसेल If we make a profile, so how will we make the followers? मतलब वहाँ पे followers कैसे आएंगे हमारे. LinkedIn पे followers नहीं होते. It is like Facebook wherein you have to connect with people. So like we have to send them request or yes. to okay. You have to send them request. Okay. तो पहले हम लोग को pictures उसमें डालने पड़ेंगे क्या अपने जिसके मैं क्या काम करती हूँ तभी ना वो लोग हमें मतलब request को वो लोग. Yes. Okay. First you have to build up your profile. Yes. जब आपके 10-15 post उसमें हो जाएं. Okay, फिर उसके बाद आप लोगों से कनेक्ट करना स्टार्ट करो. बिकॉज लिंक्डइन में जल्दी से आदमी एक्सेप्ट नहीं करता है. That means you have to be, it's like a Facebook only, but you have to first post some pics and then you get yourself उसमें. Yes. And उसमें भी ग्रुप का कॉन्सेप्ट है. जैसे फेसबुक में ग्रुप्स होते हैं लिंक्डइन पर भी ग्रुप्स है. सो यू कैन बी पार्ट ऑफ दोज ग्रुप्स. एंड लिंक्डइन में कनेक्ट भेजने के लिए यू हैव टू बी you have to have an indirect connection with that person. मतलब कहीं ना कहीं से कोई connection होना चाहिए. ऐसे आप एकदम unknown आदमी को नहीं भेज सकते हो connection request. So if you are part of certain groups, so कई बार होता है कि आपका खाली group common है, तो उस common group के चक्कर में आप उनको connection भेज सकते हो. Okay. तो Monday को हम लोग को पता चल जाएगा. हाँ, Monday को we will do it in detail.
So start your brand publicity from now only. Even if you do not have a brand, please start building up your Insta followers at least. अपने नाम से ही करो या कोई भी एक नाम कर लो, बिकॉज इंस्टा में तो आप नाम बाद में भी चेंज कर सकते हो, द फॉलोअर्स विल रिमेन. वी आर कमिंग टू मार्केट रिसर्च. हाउ विल यू फाइंड योर कस्टमर्स, ये उसका डिटेल है. यू कैन टेक अ पिक्चर, सिंपल मार्केट सर्वे, हु आर द पीपल इंटरेस्टेड इन माई प्रोडक्ट, सो एज, जेंडर. ये इसलिए मैंने बना दिया क्वेश्चन, सो दैट यू विल हैव, यू विल फाइंड इट इजियर टू आइडेंटिफाई हु इज योर कस्टमर बेस. वाई विल दे लाइक और डिसलाइक माई प्रोडक्ट, वॉट प्राइस दे आर विलिंग टू पे, विल दे ऑलवेज वॉन्ट टू बाई द प्रोडक्ट रेगुलरली और इज इट अ सीजनल प्रोडक्ट, और या सिर्फ वन टाइम प्रोडक्ट है. तो जैसे कोई अगर फर्नीचर में है तो इट इज नॉट सीजनल, इट इज वन टाइम ओनली ना. आपने एक बार अगर बनवा लिया अपना घर का वार्डरोब वगैरह, तो दोबारा तो 10 साल के पहले नहीं बनवाओगे. सो इट इज वन टाइम ओनली. हाउ मेनी ऑफ माय प्रोडक्ट्स और आवर्स ऑफ माय सर्विस विल दे नीड इन अ ईयर. सो ये सब आपको नंबर ऑफ कस्टमर्स डिसाइड करने में हेल्प करेगा कि आप इस साल में कितने कस्टमर्स अक्वायर करना चाहते हो. सो सेटिंग योर टारगेट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. हाउ शुड आई सेल माई प्रोडक्ट, सो ऑनलाइन, ऑफलाइन, पॉपअप्स एंड स्टोर, हु आर माई कॉम्पिटिटर्स, रिसर्च ऑन देम. ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज है फॉर अ मार्केट रिसर्च. सो इवन इफ यू थिंक कि आपका कोई डायरेक्ट कॉम्पिटिटर नहीं है एंड वॉट एवर यू आर यू नो ऑफरिंग इज वेरी यूनिक, यू मिस्टेकन, बिकॉज देर इज नथिंग which is not already on offer. So when you go on Google and you know search ki is type ka kaun kar raha hai, you will definitely find hundreds of people doing the same. So aapko jo lag raha hai ki mere dimag mein idea aaya hai, bahut unique idea hai, and you know nobody is doing that, it's all a myth. Apne khud hi soch rahe hain ki bahut unique hai, but wo already log kar rahe hain. So you should always be log copy bhi kar lete hai usko. Copy karne, don't say that they are trying to copy also. So don't say that they are trying to copy, say they are getting inspired. Say they are getting inspired. Yeah, they get on my face, they are saying I charge something 40 rupees for a pen which I made it. They are saying, oh, why should we pay you 40 rupees, kids ka toys to hai, we'll make it from that. On my face they told me. So you have to take it positively, Devika, that people are getting inspired from you to do that. So what are your value addition? You are helping them to think creatively using the waste product in your in their with house. It happens with us also. It happens with us also. सभी के साथ होता है शिवानी. So if I feel हमारा कोई चीज देख लेते हैं, अरे ये इतना महंगा है, अरे यार हम ही बना लेंगे. पेपर है, अरे ये तो पेपर है, मेरे साथ ये बहुत होता है, अरे ये तो पेपर है, अरे पेपर भी तो है, पेपर भी तो कितना महंगा पड़ रहा है, मुझे काम में हाथ से कर रही हूं, हैंडमेड. व्हाट माय टेक ऑन दिस इज, योर टारगेट शुड बी द कस्टमर्स हु आर नॉट एबल टू मेक इट देमसेल्व्स, ठीक है, हु डू नॉट हैव द टाइम टू मेक इट देमसेल्व्स. इफ दे से दैट दे कैन मेक इट देमसेल्व्स, यू शुड बी हैप्पी दैट ओ वाओ. Then why don't you make it yourself? It will be fun. I always say that only. तो आप क्रिएटिविटी प्रमोट करोगे तो आपको दो बार दोबारा वापस आएगी आपके पास दूसरे काम के लिए. Exactly. Yeah. So if I think कि कैफे को कोई कॉपी नहीं करेगा, so that is my mistake. You know, to think about think like that. You should always feel happy that people are getting inspired from what you are doing and they are trying to copy what you are doing. आप तो अब बच्चा अगर आप पैदा कर रहे हो, आप सोचोगे कि अब कोई दूसरा ऐसा बच्चा नहीं पैदा करेगा जो आपके बच्चे से स्मार्ट हो, then you are, you know, at the loss, ना? आप फिर उसका दुख मनाते रहोगे बाद में कि नहीं उसका बच्चा कैसे मेरे से ज्यादा स्मार्ट हो सकता है मेरे बच्चे से. That is good one. तो बिजनेस को ऑलवेज थिंक लाइक अ बच्चा. आपके बच्चे के जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे और उनसे स्मार्ट भी बहुत सारे होंगे, but every child is unique, so every business is also unique. You should be you should take pride in that uniqueness. Dusre ka kya hai nahi hai usme chinta karne lagenge tab to apne kuch nahi kar payenge. Just take pride in uniqueness of your own business
and be happy to grow and be happy that yes, people are getting inspired. Coming to networking and branding. So networking and branding efforts, they go hand in hand. आप अगर चाहोगे कि हम खाली सोशल मीडिया पोस्ट पर लोग मेरा पेज लाइक करें या मेरे पोस्ट्स को फॉलो करें या उस पे कमेंट करें, आपको सबको पता है कि वो नहीं चलता है. पहले आपको 100 बार कमेंट करना पड़ेगा, देन मे बी आफ्टर 100 कमेंट यू विल गेट स्टार्ट गेटिंग कमेंट्स फ्रॉम द अदर पीपल. दिस इज ट्रू, एकदम एग्जैक्ट, एकदम परफेक्ट बात ही आपने कहा है. अगर मैं किसी को लाइक नहीं करती तो वो अगर उसे पसंद भी आएगा तो वो मेरा चीज कभी लाइक नहीं करेगा. So first, yeah, you have to take the first step to create your brand awareness and for the networking. So अभी तो मैं सारा online का आपको example दे रही हूँ, but when we are meeting offline also, जैसे पहले अपने cafe में मिलते थे, so you be the first one to smile and you know ask how are you. Don't wait for the other person to smile and ask you how are you. Yes. Take that first step. Be that first person to smile. Always be the first person to smile at the other person. Kabhi dusre ka wait mat karna ki wo to nahi smile kar rahi, main kyun karun. So don't be that person. Always be the first one to smile. Kya hoga jyada se jyada, they will not smile back. It's their loss, not yours. You did your best. So networking and branding, they go hand in hand. First, apne understand your target audience. Jo apne last market research wala dekha apne. उससे अपने को टारगेट ऑडियंस पता चल गया. नाउ कन्वर्ट योर ऑडियंस इनटू योर ब्रांड एम्बेसडर्स. सो आई विल गिव यू कैफे का एग्जांपल. आज अगर आप खुश हो फ्रॉम कैफे, सो नाउ यू हैव कन्वर्टेड इनटू माय ब्रांड एम्बेसडर. आप अपने फ्रेंड को भी बोल रहे हो, आप अपनी सिस्टर को भी बोल रहे हो. सो व्हाट हैव यू बिकम? यू बिकम माय ब्रांड एम्बेसडर. सो सिमिलरली फॉर योर ओन सर्विस एंड प्रोडक्ट, यू ऑल शुड ट्राई टू क्रिएट योर कस्टमर only as your brand ambassador. तो आपको क्या, आपको नहीं promotion का मेहनत करना पड़ेगा, वो खुद promotion करेगा. और अगर किसी ने use करके बोल दिया कि इसका बहुत अच्छा है, तो फिर तो आपका मतलब वो सामने वाले को नहीं भी चाहिए ना, तो भी बोलेगा अच्छा अच्छा है तो हम ले ही लेते हैं, बाद में देखेंगे क्या use करेंगे. So it is always like that, that convert your customers into your own brand ambassadors. Anticipate future business needs through networking and connecting with your industry people. ये बहुत जरूरी है, क्योंकि अपने क्या होता है, अपने एक लेवल पर पहुंचने के बाद अपने को लगता है अब मुझे सब आता है, मुझे किसी से कुछ पूछने का जरूरत नहीं है. So this is a myth. अपने को कभी भी सब नहीं आ सकता है, because everything is changing every moment. And if you are connected with the right people, आपको पता रहेगा कि अब क्या चेंज आने वाला है. एंड इसीलिए ये जो नेटवर्किंग इवेंट्स होते हैं जिसमें मेन बहुत ज्यादा जाते हैं, जो इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर में होते हैं, किस लिए जाते हैं नेटवर्किंग इवेंट्स में? उनको कोई सुनने में कोई किसी को इंटरेस्ट नहीं होता है. दे ऑल वॉन्ट टू नेटवर्क विद द राइट पीपल टू नो वॉट इज हैपनिंग अराउंड एंड वॉट इज चेंजिंग, वॉट न्यू थिंग्स आर कमिंग अप नाउ. तो वो आपको कैसे पता चलेगा? सोशल मीडिया से पता चलेगा डेफिनेटली, बट इफ यू आर कनेक्टेड विद द राइट पीपल यू विल नो बेटर. You will know in advance. So market में आने के पहले आपको पता चल जाएगा कि यार अभी तो battery operated cars आने वाली है. So you can, you know, look at the charging stations. So उस type का अगर आपका friends group है या आपके network में people है जो आपको advance में ideas बता सकते हैं, so then you are well connected. Determine what makes your product and service stand out from the crowd. ये अपने लोगों ने बात कर लिया. Maintain regular contact with potential clients and candidates through your social media profile. This is very important. And volunteer for events that are specific to the type of audience you hope to attract. So this I gave you an example ki Fikki Flow mein agar aapko ladies ka kuch karna hai, aapke product or services agar women se hi related hai, to aap women organizations ko tap karo, you know, for volunteering ki okay your event is happening, I would like to volunteer this. अगर आपके बच्चों से रिलेटेड है तो आप पेरेंट्स कम्युनिटी को टैप करो. इफ यू नो यू आर योर प्रोडक्ट और सर्विस इज कनेक्टेड टू द यंगस्टर्स, सो अप्रोच द स्कूल्स कॉलेजेस दैट आई वुड लाइक टू डू दिस फॉर योर कॉलेज फेस्ट और व्हाटएवर. और इवन इन द सोशल मीडिया ग्रुप्स यू कैन गो एंड वॉलंटियर.
सो वॉलंटियरिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. एक तो इससे आपको क्लाइंट बेस मिलता है, सेकेंडली आपको फेस मिलता है, यू आर नोन बाय पीपल. सो दिस गर्ल हु इज कमिंग फॉर द कैनवा क्लास, अदिति झुनझुनवाला, आई थिंक पूरे इंडिया में इन लास्ट 60-70 डेज शी इज डन मोर देन 100 सेशंस. और अभी किसी को भी कैनवा का क्लास करा रहे हैं अगर बोलो, सो द फर्स्ट क्वेश्चन दे विल आस्क, अच्छा अदिति करा रही है, सो हाउ because she yeah, I want to say something that Aditi was, you know, her social networking was so strong. Can you hear me, Kavita? Yes, abhi sun rahe hain. Hello. Ha Shraddha, abhi can you hear me? Yes. Ha, her social networking was so strong that, you know, just by seeing at her Insta post, I mean, I started following her on Insta. When, you know, बहुत कम लोग उसको जानते थे, मतलब उतना नहीं जानते थे. She was not that popular, now that she's become. And I saw her post and I was floored. मतलब एक होता ना, you get so attracted, yeah. even though it was not relevant to any of the work which I was doing. But I really liked all her posts. And then I got Yavi enrolled into one of her Adobe Illustrator class. Okay. The good thing about her is she is very interactive. Yeah. She will immediately respond. She remembers everyone. And, you know, she will make sure that she's very cordial and very warm. So, you know, that is a thing, you know, which you get to learn from such people. And how did she become popular? She volunteered for so many sessions, so many, I think more than 100. Ladies circle ka to every circle mein she's done this class of Canva at area level, at national level, at circle level. And Insta par uska message aaya hua tha, and unfortunately I did not see because I am not, frankly, main Insta person hu nahi. Now I am trying to go on Insta a little bit. So after a week or 10 days, I saw her message, and then I replied ki I'm sorry, I did not see your message. And then she happened to be my Jethani's kya bolega, uski sister ki daughter hai. Achha. So, how did she become popular in just 3 months? She just did one, no, with YMI. Haan, so she is doing it with everyone. Abhi YMI ke saath usne kiya tha. Haan, to maine attend bhi kiya tha uska class Canva ka. She is doing it with everyone. So, in 3 months, her popularity must have grown from manifold to 100. मतलब आई थिंक एंटायर नेशन नाउ नोज अबाउट अदिति झुनझुनवाला. सो हाउ? ओनली बाय वॉलंटियरिंग, वेरी एंटरप्राइजिंग, एट जस्ट वॉलंटियरिंग. और उसने कुछ नहीं किया 3 महीने, सिर्फ वॉलंटियर. सो यू कैन ऑल्सो डू दैट. ठीक है, 3 महीना आप सिर्फ अपना टाइम वॉलंटियरिंग में दीजिए, एंड यू विल सी दैट, यू नो, पीपल आर देमसेल्व्स इनवाइटिंग यू. यू विल ओनली ग्रो. आपका भी तो एक्सपर्टीज बढ़ता है. अगर आपने 100 सेशन करवा दिया तो आपका खुद का भी तो एक्सपर्टीज, कॉन्फिडेंस, सब कुछ बढ़ता है. आप ये खाली मत सोचो कि आप फ्री में क्यों कराओगे, आपका टाइम लग रहा है. एंड फॉर दोज हु हैव प्रोडक्ट्स, यू कैन गिव यू नो सम सैंपल्स, सो दैट विल बी योर इन्वेस्टमेंट. बट अपार्ट फ्रॉम दैट, यू कैन ऑल्सो क्रिएट सम एक्टिविटी अराउंड योर प्रोडक्ट. से सम कॉम्पिटिशन कराया, बच्चों का है तो आप बच्चों से रिलेटेड कोई कॉम्पिटिशन प्लान करो. आपका एनवायरमेंट से रिलेटेड है श्रद्धा, सो यू कैन प्लान सम कॉम्पिटिशन और सम इवेंट अराउंड दैट एनवायरमेंट. और यू नो यू कैन क्रिएट अवेयरनेस कैंपेन्स. सो थोड़ा सा सोच कर आपको प्लान करना पड़ेगा, विच विल बी लाइक फ्री गिव अवेज फ्रॉम योर साइड इनिशियली. Kavita, I have a question. Huh? I was just thinking that if like anyone can get into too much of giveaways, what desperate nahi lagega, like ki, yeah, she's so desperate to, you know, to attract people, no? See, if you think the same about Aditi also. Yeah, that's what, that part. Ki why, kya desperate hai, to इससे क्या फर्क पड़ता है, कोई कुछ भी सोचे. योर एंड रिजल्ट, अपना मुन्ना का खाना दे दो, बड़ा कटोरी में ले ली एक बनाना. एक सेकंड, नाउ लेट मी, पीपल आर नाउ हंग्री एक्चुअली.
please mute yourself if you're not talking. So if your end result is achieved, do yeah. not think what people are thinking about you. Because people, unka dimag hai, they can think anything. Yeah. And most of the time, people will not think like that. Everybody is now thinking positive only that, wow, she's so enterprising. She's planning. आपको अपना कैंपेन को थोड़ा डिफरेंट तरीके से दिखाना पड़ेगा दैट आई वांट टू क्रिएट अवेयरनेस अबाउट फेस योगा ओके और अबाउट हाउ देखो अभी वर्ल्ड योगा डे भी आ रहा है सो यू कैन यू नो थिंक अ लॉट अराउंड दैट एंड प्लान अकॉर्डिंगली एंड इट इज एब्सोल्युटली नो डेस्परेशन टू डू फ्री इवेंट्स एंड फ्री सेशंस If I plan some giveaway, you know, like on your yoga day or something, so it won't look like very desperate or desperate. No, or something. No, why? Okay. You can say like for 100 people, I would like to do free face yoga session for next 90 okay. days. So for next 90 days, 90 people free yoga face yoga session, whatever you want. Just giving yeah, you one yeah. example. So accordingly, okay. you can plan. Okay. Kavi, Ruchika, you can follow Sunena Reiki on Facebook. Follow her. She is a very good yoga practitioner. Okay. Very good look. And yeah, very famous in Mumbai. Sunena Reiki. Just look okay. at her. Yeah. I'll just check out. Yeah. Okay. Now, what action is needed for your branding and networking? So, start building connections. Be with the right people. So, If people suppose आपने किसी को connection का request भेजा है, first वो क्या देखेंगे? पहले तो mutual connection किसका किसका है? I'm talking about from my own experience. तो अभी जैसे अगर Facebook पर मुझे कोई friend request आता है, तो पहले मैं देखती हूँ mutual connection क्या है मेरा उसका. Suppose तीन ही mutual connection है, but बंदे ने मेरे को friend request भेजा है, तो बाकी के friends क्या है? उसका क्या profile है? So If you have the correct connections on the social media, you will have more acceptance of your connection request. So you have to be with the right people. Abhi sara main online ke basis par bol rahi hu because for next 1 year, everything is going to be online only. Offline kuch nahi hone wala hai. Find mentors because that is going to be very, very helpful. So aapki tarah ka jo kaam kar rahe hain already aur jinhone kuch kuch achieve kiya hai, Please connect with them. You will learn and grow with them. And take advantage of social media. Facebook, Insta, LinkedIn and YouTube. Ye char par hona bahut zaruri hai. You have to have account on all the four. Theek hai? So you must have Facebook account. You must have Insta account. You must have LinkedIn. And YouTube is necessary for people, those who have videos and other things to upload. Agar aapke paas videos nahi hai, then you don't need to be on YouTube. And be there at the right place. So if any event is happening which is related to your service or product, try and attend that. Usse kya hota hai? Logo ko pata chalta hai ki achha, ye bhi ye kaam kar rahi hai. We are coming to financial analysis. So cash flows, आपको क्या funds needed है वो आप बनाओगे profit and loss statement. आपको कितना profit और loss हो रहा है और आपने जितना investment किया है वो आपके पास कब वापस आएगा. So that is important. अभी sales अगर करना है आपको, so what are the steps you need to take? Don't start from top to bottom. Start from bottom to top. So the first one is making captivating art. अभी social media पर अगर कुछ भी डालना है तो वो अगर captivating नहीं है तो कोई नहीं देखेगा. Every post has to be associated with a good picture. Identify ideal buyers, create connections with them, build an email list. Email ID सबका आपके पास होना चाहिए and email list या फिर आप उनको SMS कर सकते हो. So if you have email list, you can send emails to them. I will try and do MailChimp also that day, which is a bulk email app. Usme bhi aap bahut acche se presentation bana ke mail bhej sakte ho logon ko. And emails, those who are, you know, targeting customers who look at their emails. Jinke customers waise nahi hain jo email kholte bhi honge, then they don't need to do that.
vary media messages and methods. So this is the answer which I said right now, कि अगर आपके customer email पर है तो आप उनको email भेजो, अगर वो WhatsApp पर है तो WhatsApp, Facebook पर है तो Facebook पर messages भेजो. तो आपको अपना media और message accordingly change करना पड़ेगा, depending on what sort of your customers are. Turn buyers into collectors. So it is again the same thing like your brand ambassadors. अभी जैसे अगर iPhone का ही इसमें example बनता है देने का, iPhone वाले अगर नया iPhone आ गया तो फिर अब लेना जरूरी है. So they are collecting the iPhones basically. So that engagement with your customer and that trust in your customer कि अभी नया आया तो it has to be very good and I want it. So make your buyers your collectors. Develop referral programs. So ये भी बहुत अच्छा idea है for us. If we can, you know, in some way develop referral programs. कि अगर आपने अपने चार फ्रेंड्स को लाया मेरे प्लेटफॉर्म पर, सो यू फोर ऑफ यू गेट 25% ऑफ, सो दैट ग्रुप डिस्काउंट ऑफर्स और अ स्पेशल कूपन फॉर द पर्सन हु इज गेटिंग 10 मोर पीपल, सो दैट ऑल यू कैन डिजाइन एज अ रेफरल प्रोग्राम फॉर योर प्रोडक्ट एंड सर्विस बोथ. एड सेकेंडरी चैनल्स. सो जस्ट If अगर आप अकेले सेल करना चाहते हो तो वो बहुत डिफिकल्ट है. यू हैव टू हैव मोर चैनल्स फॉर सेल्स. सो इफ यू कैन टाई अप विद अदर पीपल और एजेंट्स हु वांट टू बी योर सेल्स पार्टनर, सो डू दैट विद देम एंड यू कैन गिव देम कमीशन ऑन एवरी मेंबर हु जॉइंस योर क्लास और ऑन एवरी प्रोडक्ट दैट इज सोल्ड थ्रू देम. एंड यू हैव टू बी कंसिस्टेंट. ऐसा नहीं कि आपने आज प्रोडक्ट बेचा फिर 3 महीने तक आप गायब हो गए. यू हैव टू बी कंसिस्टेंट बिकॉज जो दिखता है वही बिकता है. और अगर आप एक बार गायब हो गए ना तो दोबारा जब आप जाओगे इट विल बी मोर डिफिकल्ट देन द फर्स्ट टाइम. देन फॉर दोज हु आर देयर इन प्रोडक्ट्स, फॉर देम लॉजिस्टिक्स, हाउ विल दे डिलीवर, बिकॉज अभी तो मोस्टली इट इज गोइंग टू बी ऑनलाइन. सो डिलीवरी, रिटर्न्स, जब वापस प्रोडक्ट आपके पास आएगा तो वो कैसे होगा, how will you take payments, cash payment, card payment, paytm, so all this you need to decide. And once you are ready, do the patch testing. So patch testing again wo ye trial, try and do volunteering at several events, give your products as giveaways, make more contests and polling, etc. So this is the way you will get to know that my product is a saleable item or my service has customers. These are the action points which are needed. And keeping it on track, you should keep revisiting your business plan, keep upgrading your product and service with time and also team. So team ko bhi upgrade karna chahiye. Jaise kai baar hota hai ki aap saadi ke shop mein ho ya koi aap garment ke shop mein ho. So, आपको तो पता है कि आपने क्या सोचा है, बट आपने अपने जो सेल्स पर्सन है उसको अपडेट नहीं किया, उसको अपग्रेड नहीं किया नॉलेज से. सो देन यू लूज द कस्टमर. मेक इट एज कन्वीनियंट फॉर योर कस्टमर, मतलब कस्टमर के लिए कन्वीनियंट बनाओ, डोंट मेक इट इनकन्वीनियंट फॉर देम कि नहीं नहीं आप तो मुझे ईमेल करेंगे तभी मैं ऑर्डर लूंगी. व्हाट्सएप पे उसको चलता है तो प्लीज अलाउ देम टू डू व्हाट्सएप. After sales service and feedback, very, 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 very important. So feedback and after sales service. ऐसा नहीं कि एक बार बेचा, एक बार सर्विस दिया, फिर आप उसको भूल गए. Don't do that. Make yourself visible at relevant places. तो अगर आपको social media पर, अगर Facebook पर है आपके customers, तो you be visible on Facebook. Insta पर है तो आप Insta पर रहो. So you have to be visible at relevant places. Keep an eye on peer. Peer मतलब आपके जो भी competitors हैं या जो similar काम करते हैं, so वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने क्या नया launch किया है, किस तरह से वो नए customers acquire कर रहे हैं. You should always keep an eye on that and take advice from experts. So always keep asking for help from others कि मैं ये कैसे करूं. Even if you don't, if you're not going to, you know, apply whatever advice you're getting, but at least you know what is happening in the market and what is happening around you. So this is it for today. I want you all to take action now
सुन के तो बहुत हो गया, बट आई रियली वॉन्ट यू ऑल टू टेक एक्शन नाउ. Yes. Okay, I have lot of chat which I have not read. Pooja is saying, I have an account on my daughter's name. Is it okay? Pooja, which account? Facebook, LinkedIn? So account तो आपके खुद के name पर ही होना चाहिए, not in your daughter's name. It should be either in your name or in your brand's name. चलो. So stopping the meeting now, ending it. But please take action, everybody. At least Insta post, Facebook post, and everything, you should all start now. Even if you do not have a proper business plan, don't worry. किसी के पास नहीं होता है, या होता भी है तो लोगों को लगता है कि we are not you know ready. So unless you jump into it, you will never be ready. So good jobs. हाँ. इंस्टाग्राम पे जो लोग जैसे अभी अपने यहाँ पे दोनों रुचिका ने स्टार्ट किया है ना, तो इनके फॉलो करेंट हैशटैग वर्क्स अमेजिंगली गुड, बिकॉज़ उससे लोग फॉलोअर्स बढ़ते हैं तुम्हारे, और वो हैशटैग के अंदर तुम्हारा पोस्ट आ जाता है एंड देन पीपल स्टार्ट फॉलोइंग. तो ऑलवेज फॉलो द करंट हैशटैग. उनको फॉलो करो, उनको देखो वो लोग क्या क्या टैग करते हैं. या दैट हेल्प्स. कविता दीदी, मुझे आवाज नहीं आ रहा. शिवानी म्यूट हो गई हो. ठीक है, लेट्स एंड द मीटिंग नाउ. कवि एंड हाँ, एक चीज पूछना था. जैसे कैसा था हमारा जो क्लास था ना, वो मेरे घर पे होता था पहले लोगों